पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज के महाज सैलाब के नाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उजाज सईद खान। 27 अगस्त की दोपहर है, अमेरिका में रात हो गई है। पाकिस्तान में सैलाब का महाज शुरू करते हैं। 3 किस्म के सैलाब आए हुए हैं पाकिस्तान में। एक पंजाब का सैलाब जिसने उड़ा के रख दिया है शुमाली पंजाब को, सेंट्रल पंजाब ये भी इफेक्ट हुआ है। और अब साउथ पंजाब और सिंध की तरफ ये जो सैलाबी रेले हैं जा रहे हैं। इंडिया ने अपने फ्लड गेट्स खोले हैं। क्या ये इंडिया का एक और अटैक है? क्या ये इंडिया का हक है? कंट्रोवर्शियल जो है रिलेशनशिप है इस वक्त। इंडस वाटर्स ट्रीटी सस्पेंड हो गई है। क्यों हुआ है ये? कैसे हो रहा है? क्या इफेक्टेड है? और बेबे, पंजाब की चीफ मिनिस्टर बेबे जो है, किधर गायब है इस सब में? ये सब पहले सैलाब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। दूसरा सैलाब, खान का सैलाब। कल खान ने सिर्फ एक मीटिंग नहीं की, खान ने आप कह सकते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग की है, वॉर प्लानिंग की है, बहुत सारी बड़ी अनाउंसमेंट्स की हैं। सब कमेटीज से अपने असेंबली मेंबर्स को रिजाइन करवा दिया है। अपनी पॉलिटिकल कमेटी के हाथ में अपना डिसीजन दे दिया है कि कहा है कि अब मुझसे इससे बेहतर डिसीजन मुझे प्रेजेंट कर सकते हो तो करो बाय इलेक्शंस में पार्टिसिपेशन के लिए। और ऑफ कोर्स सबसे बड़ा जो चपेड़ कल की जो खान ने मारी है, जो पूरी दुनिया में जिसकी गूंज इधर तक न्यूयॉर्क तक आई है, वो है आसिम मुनीर को चपेड़ जो खान ने मारी है कि सॉरी तुम बोलो मुझे। तो ये दूसरा सैलाब आया हुआ है कि खान को जो उन्होंने 5 घंटे की छूट दी है, उसमें खान ने वो किया है जो सिर्फ एक अग्रेसिव क्रिकेटर ही कर सकता है, एक अपनी मर्जी की इनिंग में। तो उन्होंने इनिंग दी है और खान छा गया। दिस इज गोइंग टू बी द सेकंड सैलाब। और जो तीसरा सैलाब है वो फिर सवालों का सैलाब है। ये क्यों हुआ? इसमें खान के डिसीजंस के लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट क्या होंगे? गवर्नमेंट क्या पैनिक कर गई है? चीफ की जो एक्सटेंशन है उसकी बातें जो हैं, सवाल उठ गए हैं। कल गवर्नमेंट ने स्टेटमेंट दे दी कि चीफ को नोटिफिकेशन की जरूरत नहीं है। ये क्यों सब हुआ? क्या गवर्नमेंट के पैर हिलने लग गए हैं? क्योंकि इनका बड़ा इंटरेस्टिंग बैलेंस है। जिधर गवर्नमेंट को डंडा देना होता है तो उधर इमरान खान के ऊपर नरमी करना शुरू कर देती है फौज और एस्टैब्लिशमेंट, ISI वगैरह। और ऑब्वियसली नरमी ही थी। 4 महीने की गर्मी के बाद नरमी होनी थी। प्रेशर कुकर से सीटी हटानी थी फौज ने, क्योंकि बहुत ज्यादा हो गया था, जुल्म बहुत ज्यादा हो गया था, आइसोलेशन बहुत ज्यादा हो गया था, सॉलिटरी बहुत ज्यादा हो गया था। खान साहब की बेगम, दीगर पार्टी मेंबर्स कभी एक बहन को उठा रहे हैं, कभी दूसरी बहन को ख्वार कर रहे हैं, कभी बहन के बच्चों को उठा रहे हैं। तो इट हैड बिकम अ बिट मच एंड मे बी इन्होंने सीटी उठाई थी। मगर क्या वो सीटी उन्होंने उठाई तो उधर नवाज शरीफ ने मीटिंग्स करना मरी में शुरू कर दी। उस पर भी एक खबर जो है वो फॉर्म हो रही है, उस पर भी आएंगे कि क्या नवाज शरीफ आसिम मुनीर से खुश है या नहीं है। ये है आज का महाज। मगर पहले सबसे क्रिटिकली, इंपॉर्टेंटली, क्रूशली जो है हम शुरू करते हैं इन इमेजेस से। ये आपके शुमाली पंजाब में चिनाब है, सतलज है, रावी है, जिधर एक्सेप्शनली हाई फ्लड है। फौज आ गई है 8 पंजाब के डिस्ट्रिक्ट्स में। पीएमडी ने वार्निंग दी है कि सिंध में भी बहुत हाई फ्लड होने वाला है 4 और 5 तारीख को। ऑब्वियसली वो डाउन कंट्री है, वक्त लगेगा उधर पानी के रेलों को जाने में। रेस्क्यू 1122 कह रहा है कि 32,500 से ज्यादा लोग जो हैं, ये जो दरिया हैं इनके इलाकों से पंजाब से इवैक्यूएट किए गए हैं। सियालकोट में एक तकरीबन 50 साला 49 ईयर ओल्ड रिकॉर्ड जो है टूट गया है। सियालकोट हैज बीन इफेक्टिवली स्वॉर्म्ड एंड फ्लडेड। और क्लाइमेट एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि ये जो है नेचर की फ्यूरी है। अब इस सब में जो इमेजेस हैं वो खौफनाक इसलिए हैं क्योंकि ये फिल्मों में हमें देखने को मिलता है, बट दिस इज एक्चुअली हैपनिंग इन रियल लाइफ। ये सियालकोट की एक सड़क है जो आप देख सकते हैं। इस सब में पहले तो समझते हैं कि हुआ क्या है। जब भी हमारे दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल बनी है, ये चंद दिन चलने के बाद, जैसे सतलुज में अब 10-12 दिन से हाई फ्लड की सूरत हाल है, इसी तरह दरियाए सिंध में हाई फ्लड की सूरत हाल है। रावी, चनाब, इनमें कल सुबह तक, कल 11-12 बजे तक कोई फिनोमिना बिल्कुल नहीं था और अचानक फिनोमिना ये इस हद तक पानी इंक्रीज हुआ कि जो अब हमारी हिस्टोरिकल पीक्स हैं। अच्छा, दिस इज रियली इंपॉर्टेंट टू नो। कल तक कोई एक्सपेक्टेड नहीं था
پھر انڈیا نے آپ کو وارننگ دی فورن آفس کے ذریعے اور پھر ہوا. تو انڈیا کا اس میں ایک خاص قسم کی ایک کنسپیریسی تھیوری برو کی جا رہی ہے کہ انڈیا نے اس کو ویپنائز کیا ہے. وہ ویپنائز کیا ہے یا نہیں کیا, وارننگ ضرور انڈیا نے دی ہے, مگر یہ بھی انڈیا نے ساتھ ساتھ دکھایا ہے کہ انڈیا واقعی ہی پاکستان سے بہتر ہے. یہ واگا بارڈر ہے, اور واگا بارڈر ان لوگوں کو اگر نہیں پتا, لاہور میں لگتا ہے, ادھر اتاری ہے, ادھر واگا ہے. اب آپ غور سے اگر اسکرین اپنی بڑی کر کے دیکھیں, اور میں آپ کے لیے دکھا دیتا ہوں, ادھر روز جو ہے پریڈ ہوتی ہے, ہمارے رینجرز اور ان کی بارڈر سیکیورٹی فورس آپ نے دیکھی ہوگی, ٹانگیں اوپر کر کر کے, جوتیاں توڑ توڑ کے, اپنے پگ باندھ کے یہ پریڈ کرتے ہیں. ہزاروں کی تعداد میں دونوں سائڈوں سے لوگ آتے ہیں. وہ انڈین سائڈ دیکھیں, آپ غور سے دیکھیں, انڈین سائڈ صاف ہے, بالکل شفاف ہے, انڈر واٹر نہیں ہے, اور پاکستانی سائڈ جو ہے وہ فلڈڈ ہے, اور پریڈ جو ہے وہ جاری ہے. اب وہ پریڈ جاری ہے, یہ تو ملک ڈوب جائے گا, ان کی پریڈیں ختم نہیں ہوں گی. وہ تو ایک الگ کہانی ہے کہ یہ سیلاب میں بھی پریڈ کرنے والی فوج ہے. یہ تو اتنی زبردست فوج ہے, ایسی فوج ہی نہیں ہے جو کیچڑ میں چکڑ میں اپنی جوتیاں مارے گی. یہ ایسی رینجرز ہیں. مگر سوال بنتا ہے کہ انڈیا جو بالکل بارڈر کی دوسری طرف ہے, سامنے لٹرلی انڈیا کی سڑکیں کیوں صاف ہیں؟ اور اس پہ بڑا لوگوں نے آبجیکٹ کیا ہے اور پوچھا ہے کہ یہ کیوں ہوا ہے. یہ ایک اور منظر ہے جو سوال اٹھاتا ہے. یہ جو ہیں ڈی سی ہیں, میرا خیال ہے سیالکوٹ کی ڈی سی ہیں, انہوں نے سیالکوٹ تباہ ہو رہا ہے, اور ان کے جو ٹک ٹاکس ہیں وہ ختم نہیں ہو رہے. انہوں نے اپنے چینل پہ ساتھ ساتھ ٹک ٹاک رکھا ہے. ان کو وہی ایپیڈیمک ہوا ہے جو بیبے کو ہوا ہے, کہ ٹک ٹاک کی جو سہولت ہے وہ پاکستان میں ہر انسان کو ملے, تاکہ وہ روز اپنی ایسی جاہل حرکتیں دکھائے. پھر یہ ایک اور بارڈر کا منظر ہے, اڑا کے رکھ دیا ہے بارڈر کو. اب بارڈر کو انگریزوں نے بنایا, پھر فوجوں نے سنبھالا, مگر پانی جو ہے وہ نہ فوج کو دیکھتا ہے, نہ انگریز کو دیکھتا ہے, نہ ہندو کو دیکھتا ہے, نہ مسلمان کو, نہ سکھ کو. یہ پنجاب کا بارڈر ہے, وہ ہندوستان ہے, یہ پاکستان ہے. پاکستان میں واٹر فلو الگ ہے, ہندوستان میں واٹر فلو الگ ہے. پھر سے سوال بنتا ہے کہ ایک تو بارڈر, مطلب پانی اتنا ظالم ہے کہ کسی کو نہیں دیکھتا, بارڈر شارڈر کو نہیں دیکھتا. پانی کو ویزا نہیں چاہیے, دونوں سائڈز ڈسٹرائڈ ہیں. یہ ہاؤسنگ سوسائٹی ہے, بڑی ایلیٹ قسم کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ سیالکوٹ ہے. گاڑیوں سے آپ ہی اندازہ لگا لیں کہ 2-3 گاڑیاں گھروں میں کھڑی ہیں, اور یہ ان گھروں کی حالت ہے جدھر یہ ہوا ہے. یہ تخت لاہور کے خاص جو شہر ہیں وہ افیکٹ ہوئے ہیں اس سے, مگر تخت لاہور کی بیبے کدھر ہیں, ان پہ ہم آتے ہیں. عام لوگ بھی افیکٹ ہوئے ہیں بیچارے, سب سے زیادہ تو عام لوگ ہی مارے جاتے ہیں. یہ جو بیچارے مویشی ہیں وغیرہ, یہ مارے گئے ہیں, ڈوب گئے ہیں. They have been swept with the floods, and that is sad. جو ریلے جس طریقے سے آئے ہیں ہندوستان کا, اس وقت آپ جھنڈا دیکھ سکتے ہیں, جس طریقے سے یہ ریلے آئے ہیں اور جس فورس سے آئے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آج تک یا دہائیوں میں اتنی فورس سے ٹورنٹس نہیں دیکھے جس فورس سے آ رہے ہیں. اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ وہ 3 جو ریورز ہندوستان کے نیچے لگتے ہیں انڈس واٹر ٹریٹی کے, راوی, ستلج اور چناب, یہ انہوں نے ادھر سے اپنے فلڈ واٹرز کھولے ہیں, اور یہ جو فلڈ گیٹس کھولے ہیں. اور فلڈ گیٹس جو ہیں جس طریقے سے آئے ہیں, it's critical, it's crazy. اب بہت سارے لوگوں نے کہا ہے کہ یہ جو ہے ویپنائز کیا ہے انڈیا نے. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک فلڈ نہیں ہے, یہ ہماری جو ایگزسٹنس ہے اس پہ ایک اٹیک ہے. پاکستان نے کبھی ڈیم نہیں بنائے, پاکستان نے ریزروائر نہیں بنائے, پاکستان نے نیشنل پلاننگ نہیں کی, اور پاکستان اس مومنٹ کے لیے کیوں نہیں تیار. اس پہ سوال ویلڈ بنتے ہیں. لوگ جو ہیں سوشل میڈیا پہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ طاقت کی ہوس میں سیٹوں کے پیچھے اسکوابلز جو ہیں لوگوں کے چلتے آ رہے ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ 3-3, 4-4 سال کی حکومتیں سنبھالنے کے لیے انہوں نے ملک کو جو ہے ختم کر دیا ہے, دیوالیہ کر دیا ہے. کوئی نیشنل پلاننگ نہیں ہے, اور بیچ بیچ کے اپنی زمینیں, ایون وہ زمینیں جو پانی میں ہیں اس کے بھی ایڈ لگتے ہیں. جیسے اس کا آج کسی نے ایڈ لگایا کہ یہ راوی ویو ہے, اور ایڈ ہے کہ اس وقت یہ پلاٹ پانی میں ہے, اور پھر بھی یہ پلاٹ بیچ رہے ہیں. اب یہ پلاٹ بیچنے کی, پلاٹ خریدنے کی عادتیں کس نے ڈالی ہیں؟ اب آپ کو پتا ہے پاکستان میں سب سے بڑا جو ریل اسٹیٹ ڈیولپر ہے, جو سب سے بڑا چائنا کٹر ہے, جو سب سے بڑا
प्रॉपर्टी ओनर है, उसका नाम अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह पाक फौज है। पाक फौज ही से ये सवाल पूछा जा सकता है। पाक फौज अवेलेबल नहीं है आज। पाक फौज अपना असल काम कर रही है, मुल्क की मदद कर रही है। उन 8 डिस्ट्रिक्ट्स में डिप्लॉयड है पाक फौज, जिन डिस्ट्रिक्ट्स में सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुए हुए हैं, ये मसले हुए हुए हैं। बट सवाल बनता है कि, और अच्छा सवाल बनता है कि क्या ये सबसे बड़ी मुल्क की जो डेवलपिंग अथॉरिटी है, डेवलपमेंट अथॉरिटी है, क्या ये पहले इसको खबर नहीं थी, पहले से वो नहीं था कि प्रिपेयर करे? फौज का तो काम है हर कंटिजेंसी के लिए प्रिपेयर करे। इस कंटिजेंसी के लिए इन्होंने क्यों नहीं प्रिपेयर किया? तो एक तो सवाल फौज पे बनता है, और हमेशा फौज पे ही पहला सवाल उठेगा, क्योंकि सबसे ज्यादा ताकत, सबसे ज्यादा सहूलत, सबसे ज्यादा असासे, सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस और फ्रैंकली सबसे ज्यादा शौक भी फौज को है कि हर वक्त वो हर चीज को कंट्रोल करें। तो आज क्योंकि चीजें आउट ऑफ कंट्रोल हैं, पूछा जा सकता है कि फौज किधर है? बिसाइड्स रिस्पॉन्डिंग टू इमरजेंसी, फौज किधर है? अब ये फौज इधर है कि ये लोगों ने सवाल उठाया, हमारे जो डीजी चाचू हैं, डीजी चाचू की ये स्पीच सुन लें, कुछ दिन पहले उन्होंने की थी जब ये ऑपरेशन सिंदूर पे बड़े हाई फिर रहे थे यूनिवर्सिटियों में। तुम हमारा पानी बंद कर दोगे, हम तुम्हारा सांस बंद कर देंगे। तुम हमारा पानी बंद कर दोगे, हम तुम्हारा सांस बंद कर देंगे। अब इस पे लोगों ने मजाक उड़ाया सोशल मीडिया पे कि पानी बंद करने का क्या आप ताना दे रहे हैं, सांस बंद करने का। उन्होंने आपकी पानी भी बंद किया है और सांस भी बंद की है। मगर इस सब में यू नो व्हाट, बिकॉज हम ऑन द ग्राउंड नहीं हैं, इनकी जो रिपोर्ट है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है देखना, सुनना, समझना, क्योंकि इनकी जो डिस्कशन है वो क्रिटिकल है इस मामले में। अब इसमें इमरान खान का जो दरख्त बचाने का की जो मुहिम थी, डिफॉरेस्टेशन की, बिलियन ट्रीज सुनामी, उससे भी लेसन्स लर्न हैं। और इसमें जो जिस तरीके से फौज ने डिफॉरेस्टेशन की है और चाइना कटिंग करके हर शहर में, बड़े शहर में डीएचए बनाया है, जमीनें ले लेके कब्जे कर करके, और जो इनका कनेक्शन है बैरियर टाउन से, जिनको उन्होंने अभी तो बंद कर दिया है, बल्कि टेक ओवर कर लिया, बंद क्या किया है, बैरियर टाउन को जब्त कर लिया है। इस सब का इससे क्या कनेक्शन है, इन नौजवान जर्नलिस्ट को सुने। ये वसीम मलिक साहब हैं, ये रिजवान गज़ई साहब हैं, शो पे हैं, जो तीसरे साहब हैं, इनका नाम मैं भूल रहा हूँ, बट प्लीज वॉच। अगर हम इस किस्से को शुरू करें, इस मुल्क में 2 बड़ी हाउसिंग सोसाइटीज हैं। आपने जिस तरह से इस मुल्क में, मैं वही बात कर रहा हूँ ना, वो हर शहर में है, 2 बड़ी हाउसिंग सोसाइटीज हैं, डीएचए और बैरियर टाउन। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान, मैं नहीं कह रहा, ये वसीम मलिक नहीं कह रहा, ये वसीम मलिक नहीं कह रहा, ये सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में इसी मुल्क के इदारे कह रहे हैं। अब जरा वो 2013 की जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने एक रिपोर्ट की थी, और उसके बाद 2018 का एमडीए का मामला, मिलिट्री डेवलपमेंट अथॉरिटी, बैरियर टाउन की एक्वाइजेशन, और यहाँ पर अस्करी 14 जो बनी है, और उसमें जो बैरियर टाउन, ये देखिए एक वक्त तक इन दोनों हाउसिंग सोसाइटीज का कंसोर्शियम था, ये दोनों मिलकर काम करते थे, जमीन एक्वायर करने का तरीका एक था। आप जरा उसमें वो रिपोर्ट पढ़ के देखें कि वहां पर लोगों से जमीन एक्वायर कैसे की गई। चलें, ये तो एक और मामला हो गया ना, लेकिन उस सारे मामले में मैं मुल्तान की अपनी बात करूं, मैं एक मुल्तान की बात करूं ना, मुल्तान की बात करूं सर। गुज़िश्ता बरस आप और हम इकट्ठे गए मुल्तान में सर, मुल्तान का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है ना, वो लाहौर से भी गंदा हो गया था। वजह क्या है? वहां पर जितने भी दरख्त हैं आज वहां डीएचए और सर ये वो जो मुल्तान डीएचए के दरख्त लोगों ने फुटेजेस देखी ना, ये सुप्रीम कोर्ट, मैंने वो रिपोर्ट नहीं देखी, वो जो फैसले सुप्रीम कोर्ट ने दिए, लेकिन क्योंकि जब ये जाहिर केस चल रहा था तो हम कवर कर रहे थे उस केस को, तो उस वक्त ये जो बैरियर एनक्लेव और ये सारी जमीनें, ये सब महकमा जंगलात की जमीन है, यानी वहां पे दरख्त उगाना महकमा जंगलात की जमीन। सॉरी, फिर बीच में आप उस तरह का बोल देते हैं जुमला के, फिर बीच में वो चीखना पड़ता है। ये आपका नेशनल पार्क है यार। काजी भाई साहब कल तक एक रेस्टोरेंट के पीछे पड़े रहे, वहां पर डेवलपमेंट आप देखिए, जरा सा ऊपर चढ़ते हैं मनाल से, आपको पता नहीं कौन कौन सी हाउसिंग सोसाइटी और क्या-क्या बनता जा रहा है उसमें आगे। ऐसा ही स्टेट्स उन लोगों के हैं ना जहां पे कौमी इस्लाम किया जाता है। तो बहरहाल ये ऐसा है कि लोगों को भी इसके ऊपर ज्यादा बात करनी चाहिए, इसके ऊपर ज्यादा अवेयरनेस भी होनी चाहिए, और सर दरख्त काटना जुर्म काबिल ताज़ीर जुर्म हो। सर आपके कश्मीर के जो जम्मू एंड कश्मीर है, वहां पर सैटेलाइट इमेज देखें तो वहां पर ग्रीनरी, और आपकी तरफ क्या है? कंक्रीट है। वजह वहां आज भी दरख्त काटने पर, इलीगल दरख्त काटने पर उम्र कैद की सजा है। सर मैं वाओ, मकबूजा कश्मीर में दरख्त काटने पर सजा है, जिसे आप मकबूजा कहते हैं, और आपके जो कश्मीर है उसको आपने कंक्रीट कर दिया है। ये जो प्लॉट बनाने का, जमीनें डेवलप करने का जो शौक है इनका, एक दिन इस पे मैं आपको खास तौर पे महाज अनकरीब करूंगा। ये अंग्रेजों से के ज़माने की इनकी हरकतें हैं, मगर अंग्रेजों के ज़माने में जब इनको प्लॉट्स अंग्रेज सरकार ने देना शुरू करे, इनकी आदत जब से ख़राब हुई है, हुआ ये था, थोड़ा सा मुख्तसर बताऊं, कि ये जो डीएचए वीएचए है, ये जब इसकी बुनियाद रखी अंग्रेजों ने
1857 की जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस थी, जो या जिसे अंग्रेज म्यूटनी कहता है, जो मुसलमान और हिंदू और दीगर जो और कौमें थीं, उन्होंने जब हथियार उठाए अपना ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ, तो अंग्रेज ने उसको कुचला। अब अंग्रेज तो छोटा सा था, मुल्क कितना बड़ा था, कौमें इतनी ज्यादा थी, कैसे कुचला? इन्होंने खास दस्तों के जरिए कुचला, खास कौमों के जरिए कुचला। उन कौमों में स्पेशली ये जो कौमें जो पाकिस्तान की फौज और इंडियन फौज की कुछ खास कौमें, स्पेशली पंजाब की जो कुछ खास कौमें थी और सदर्न केपी की, उनको स्पेशली रिक्रूट करके कुचला। अब इसमें सिख थे, इसमें कुछ पंजाबी हिंदू थे और इसमें बहुत सारे मुसलमान जो पंजाबी थे और कुछ पठान थे, कुछ पठान कौमें थी, सब पठान कौमें नहीं थी। ज्यादातर पठानों ने अंग्रेज का साथ नहीं दिया, मगर कुछ पंजाबी कौमों ने, जिसमें मुसलमान, हिंदू और सिख तीनों थे, उनको उन्होंने अवॉर्ड कैसे किया? 2 तरीकों से। एक तो अपनी फौजों में उनको भर्ती और करना शुरू कर दिया। तो ये जो आप सुनते हैं ना, पंजाब रेजिमेंट, सिख रेजिमेंट, राजपूत रेजिमेंट, राजपूत राइफल्स, ये अंग्रेज की फेवरेट रेजिमेंट्स इसलिए थी क्योंकि इन्होंने अंग्रेजों की मदद की, अपने भाइयों अपनी बहनों को कत्ल करके, अंग्रेजों की मदद करके, नंबर 1। और अंग्रेज ने इन्हें अवॉर्ड कैसे किया? एक तो रिक्रूट करता रहा, दूसरा इनको जमीनें देता रहा, अंग्रेज सरकार इनको जमीनें देता रहा। तो इनकी जो आदत है, ये डीएचई की बुनियाद इन्होंने अपने भाइयों और बहनों को कत्ल करके, अंग्रेज सरकार, अंग्रेज जो उस जमाने में क्वीन थी, उसकी मदद करके इन्होंने ये बुनियाद डाली। और ये आदत इनकी जब से है, जमीनें लेना और जमीनें एक दूसरे को अवॉर्ड करना। तो ये जो आदत है वो तो ठीक है, मगर ये अब आदत जो है इन्होंने अपने यही जैसे अंग्रेज अपने छोटों को, अपने वफादारों को देता था जो ये थे, अब ये भी अपने वफादारों को ऐसी ही जमीनें देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये जो खबर है बड़े इंपॉर्टेंट है, इसको हम पढ़ें। ये खबर है कि मल्टीपल कॉलोनीज इन लाहौर इंक्लूडिंग अली मर्दान खान्स पार्क व्यू हैव बीन बिल्ट on by encroaching the river's land. Now there is fear that they will be washed away in the flood. There will be no accountability for these land mafia encroachers. The properties of innocent Pakistanis will be destroyed. ये अली मर्दान खान और अलीम खान और बाकी दीगर जो इनके वफादार हैं, उनको भी इन्होंने जमीनें दे के लाहौर की साइड पे रावी अथॉरिटी है और दीगर कॉलोनियां हैं और दीगर कॉम्प्लेक्सेस हैं जो उन्होंने दिए हैं। और ये चलता रहेगा मामला, ये मामला चलता रहेगा जब तक इनका निजाम चलता रहेगा। अब कल की बात करते हैं। कल तो सबसे बड़ा जो चपेट जो पड़ी है वो पड़ी है इमरान खान की तरफ से आई है। इमरान फ्रॉम द बॉलर्स एंड, फ्रॉम द गवर्नर्स एंड, इमरान ने ये भेजा, इमरान की बहन ने क्लैरिटी दी, मगर फिर इमरान की खुद ट्विटर की तरफ से ये ट्वीट आई कि आसिम मुनीर जो है वो मुझसे माफी मांग ले। बेहतर है सबके लिए कि वो मुझसे माफी मांग ले। साथ इमरान ने छोड़ा नहीं, अली अमीन गंडापुर को भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट जाकर मुझसे मुलाकात करने की इजाजत लो, मुझे तुमने बजट पे ब्रीफिंग नहीं दी, मुशावरत नहीं की, तुम मुझे सूबे की गवर्नेंस पे मुशावरत नहीं कर रहे हो, अकेला सूबा रूल कर रहे हो, ब्रीफिंग आके मुझे दो और इजाजत लो और इस पे फौरी तौर पे काम करो। ये जो 2 एस्पेक्ट्स हैं, ये इमरान ने तो कल बेसिकली मेरा ख्याल है सबसे बड़े एस्पेक्ट्स ये थे। साथ साथ ऑफ कोर्स हमने कल डिस्कस किया था कि नो इलेक्शंस एंड नो स्टैंडिंग कमेटीज। इमरान पार्लियामेंट को और सिस्टम को अब रिजेक्ट करने लग गए हैं, पुश करने लग गए हैं, थूकने लग गए हैं उस पर। एंड दिस इज अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग न्यू प्लॉय, क्योंकि ये जो सिस्टम है ये वाकई ही इनक्रेडिबली करप्ट, इनेप्ट और इमोरल है। अब ये जो लोग हैं, जैसे शेर अफजल मरवत टाइप लोग हैं, इनको बहुत मिर्चें लगी हैं और इनको अब अनलीश कर दिया गया है। एक तरफ इनका नया जो निशान इम्तियाजी है आमिर इलियास राना, दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत। अब ये क्या, इनकी क्या एडवाइस है इमरान खान के लिए? शेर अफजल मरवत अब इमरान खान को एडवाइस देगा, प्लीज सुनिए। मैं जाती तौर पर इसके हक में हूँ कि हमें इलेक्शन लड़ने चाहिए, क्योंकि इससे एक तो यार ये हमें कैसे हो गया, हमें कैसे हो गया? तुम पार्टी में हो, हाँ तुम पार्टी में हो कि तुम हमें हो गया एकदम। कभी ये दूसरी टीम पे आ जाता है, कभी इनकी टीम पे आ जाता है। तो एनीवेज जीता तो खैर इन्हीं के टिकट्स है, तो चलें शायद हम असूम कर लेते हैं कि ये हमें कह सकता है।
آگے کیا کہتا ہے کہ الیکشن کیوں لڑنے چاہیے؟ لسن. میں فائدہ کوئی نہیں ہے، آپ کی سیٹیں مزید کم ہوں گی. نمبر 2، اگر آپ جیت بھی جاتے ہیں اور فارم 47 پہ یہ نتیجے لے بھی جاتے ہیں تو تب بھی اخلاقی برتری آپ کی ہوگی. اس کے علاوہ کوئی ایک دلیل ایسی نہیں ہے جو اس فیصلے کے حق میں کوئی دے. اچھا، میں اس پہ دلیل پہ آ جاؤں. ویری سمپلی پٹ، دیکھیں میں نے کل بھی بولا تھا پارٹیسپیٹری جو الیکشن ہے وہ بھی ایک اچھی اپروچ ہے. دونوں سائڈیں صحیح ہیں، کیونکہ سائڈ ایک عمران ہے جو کہہ رہا ہے کہ یہ سسٹم کرپٹ ہے، اس سسٹم میں پارٹیسپیٹ کرنا کرپشن کو سپورٹ کرنا ہے، ان بائی الیکشن کی سیٹوں کے لیے پھر سے لڑنا جن سے ہمیں ناجائز طریقے سے ناجائز حکومت نے ناجائز کورٹوں کے ذریعے ناجائز کیسز بنا کے ناجائز ہمیں سزا دی ہے اور ہٹا دیا ہے. اسی سیٹ کے لیے پھر سے پرچی بھرنا، پھر سے سپیچز کرنا، پھر سے ووٹ مانگنا، اس ناجائز سسٹم کو سسٹین کرنا ہے. سسٹم کو ریجیکٹ کرو، تھوکو سسٹم پہ، نکلو سسٹم سے، یہ عمران کہہ رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ صرف سسٹم سے بائی الیکشنز کو بوائیکاٹ کر کے نہیں، بلکہ اسمبلی سے بھی کی جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں ان سے بھی یہ تمام نام ہیں جنہوں نے ریزائن کر دی ہیں. تو ایک عمران کی اپروچ ہے، ریزائن کرو اسمبلی سے. پارلیمنٹ جو ہے یہ تھرڈ کلاس پارلیمنٹ ہے، ربر اسٹیمپ پارلیمنٹ ہے، جھوٹی پارلیمنٹ ہے، نکلو ادھر سے. نظام جھوٹا، پارلیمنٹ جھوٹی، forget it, out. پر دوسری سائڈ شیر افضل مروت اینڈ کمپنی میں پارلیمانی جو ان کی پولیٹیکل کمیٹی ہے وہ ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ بھئی ہمارا کام ہی کیا ہے، ہمارا کام الیکشن ہے. پارٹی، ایک پولیٹیکل پارٹی کا کام الیکشن جیتنا ہوتا ہے، کسی بھی صورت میں الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا ہوتا ہے. اور الیکشن جو ہے پارٹیسپیشن ڈیموکریسی کا جز ہے، اس میں جرنلزم آتا ہے، اس میں ایڈوکیسی آتی ہے، اس میں چلنا آتا ہے، اس میں پھرنا آتا ہے، اس میں نعرہ لگانا آتا ہے. الگ الگ لوگ الگ الگ طریقے سے ڈیموکریسی میں کام کرتے ہیں. کوئی ووٹ دیتا ہے تو کوئی ووٹ لیتا ہے، یہ ڈیموکریسی کا جز ہے. ہاں، ایک اور قوم ہے ہمارے ملک میں، اسپیشلی ایک قوم ہے جو ووٹ چوری کرتا ہے، اس کی ہم بات نہیں کر رہے، فوج کی. مگر عمران اس پہ کانسنٹریٹ کر رہا ہے. عمران کہتا ہے فائدہ کیا ہوا، فائدہ کیا ہوا، ہمیں بار بار نکالتے رہیں گے اور بار بار ہمیں اور ڈسٹرب کرتے رہیں گے. اب اس میں جو آرگیومنٹ ہے وہ مورل آرگیومنٹ ہے، کیونکہ اخلاقی طور پہ یہ لوگ تو جتنا اگر آپ ان کو ذلیل کرنا چاہ رہے ہیں بوائیکاٹ کر کے آپ ذلیل ہی کرتے ہیں نا. وہ جب رشیا نے یوکرین کے ساتھ جنگ کی تھی، چھیڑی تھی، تو بہت سارے لوگوں نے رشیا کے جو اولمپکس ہیں وہ بوائیکاٹ کر دیے تھے، بےزتی کی تھی نا. بوائیکاٹ بےزتی کرنا ہوتا ہے، مگر جب آپ کی عزت ہی نہ ہو تو بےزتی کا کیا فائدہ؟ تو یہ سوال بنتا ہے کہ کیا ان لوگوں کی بےزتی کرنی چاہیے یا نہیں. اب بےزتی کرنا جو ہے وہ الیکشن بوائیکاٹ کر کے بھی آپ کر سکتے ہیں، اور بےزتی آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں جیسے خبر چلا کے. یہ جو آخری خبر ہے یہ دیکھنا ضروری ہے، کیونکہ یہ خبر ہمارے ایک سو کالڈ سینئر کے بارے میں ہے جس کا روز کام ہے کہ پی ٹی آئی کی بےزتی کرے. مگر آج اللہ تعالیٰ نے چانس دیا ہے ہم سب کو کہ ہم ابزارو کریں کہ یہ لوگ جو سو کالڈ جرنلسٹ بنتے ہیں یہ ان کی اصلیت کیا ہے. نجم سیٹھی پہ خبر آئی ہے، غور سے سنیں. نجم سیٹھی کی جانب سے حکومتی ملکیتی زمین پر ناجائز قبضے کا انکشاف ہوا ہے اور معاہدہ ختم ہونے کے باوجود قیمتی اراضی چھوڑنے سے انکار. اسی پر مزید جانیں گے، عبدالقادر ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالقادر، مزید اپڈیٹ کیجیے گا. دیکھیے، اسلام آباد کے پوش ایریا F6 مرکز میں ایک لیز کی ویلیو ہے جو قومی ورثہ یا نیشنل ہیریٹیج کی ملکیت ہے، جس پر نجم سیٹھی کی جانب سے ایک معاہدہ کیا گیا تھا. اب یہ معاہدہ ختم بھی ہو چکا ہے، اس کے باوجود یہ قیمتی اراضی چھوڑنے سے انکاری ہیں. اب سٹوری لمبی ہے، بات مختصر ہے. وہ 25-30 سال پہلے نجم سیٹھی نے کوئی لوک ورثہ کی پراپرٹی F6 مرکز جو سب سے ایلیٹ بازار ہے اسلام آباد کا، اور F6 سب سے ایلیٹ سیکٹر ہے، ادھر لی. اس کی جو قیمت ہے وہ اس نے 2 لاکھ رکھی، جو ایکچوئل مارکیٹ ویلیو ہے وہ ہے 25 لاکھ، جو اس نے مہینے میں دینے ہوتے ہیں. پتہ نہیں کتنے اس نے لاکھوں کروڑوں کمائے ہیں رپورٹ کے مطابق، ARY کے مطابق، اور سٹے آرڈر لے لیا اور قبضہ کر لیا اور قبضہ گروپ بن گیا. ایک طرف آپ جرنلسٹ ہیں، دوسرا طرف آپ قبضہ گروپ ہیں. یہ پاکستان میں لوگوں کی حالت ہے، اور یہ لوگ پھر آ کے روز آپ کو آ کے بتاتے ہیں کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. مگر سب جرنلسٹ بیچارے جو ہیں وہ فارغ نہیں ہیں. پاکستان میں اب بھی مین اسٹریم میڈیا میں کچھ اچھے لوگ باقی ہیں، جیسے فار ایگزامپل یہ جو ڈان نیوز کا شو ہے، انٹرسٹنگ شو ہے،
वसीद अल्लाह खान साहब ये करते हैं, ज़रा हट के ज़रा खोड़ो साहब करते हैं. दिस इज़ एन इंटरेस्टिंग शो वर्थ वॉचिंग. जब से मुबशर इस शो से गया ये शो की क्वालिटी बेहतर हो गई है. प्लीज़ वॉच कि किस तरीके से, किस प्यार से खान साहब जो हैं उमर अयूब खान के केस के बारे में उस विटनेस की प्रोफाइल करते हैं. गुज़िश्ता हफ्ते जो CCD कसूर है उसने सिविल लाइंस फैसलाबाद के साबिक SHO हैं ज़ीशान रंधावा, उनको पिछली समात में बतौर गवाह पेश किया, इसलिए कि उस ज़माने में जब राना सनाउल्लाह के घर पे इन लोगों ने अटैक किया है तो वो वहाँ के SHO थे. ज़ीशान रंधावा साहब जो हैं वो ऑलरेडी कसूर के एक शहरी के अगवा और कत्ल के जुर्म में ज़ेर हिरासत हैं, उन पे ये इल्ज़ाम है. तो गवाह भी हैं वो, इसलिए कि वो तो सीट पे थे और अब वो मुलजिम भी हैं. तो ये है. क्या बात है, गवाह भी है और मुलजिम भी है. मतलब कि स्टेट का जो विटनेस है, जो SHO है, वो गवाह भी है और वो मुलजिम भी है बंदों को मारने के लिए. क्या बात है. गुड रिपोर्टिंग वसीतुल्लाह खान, वेल डन, शाबाश. ओके, कल फाइनली हमें वो किताबें देखने को मिली जो इमरान खान बेचारा 4 महीने से पढ़ने की कोशिश कर रहा है. ये किताबें कल इमरान को मिल गई. द ब्लैक जेकबीन्स, Reopening Muslim Minds, Lost Islamic History on Palestine, The Life of Salahuddin Ayyubi and Caliphate. लोगों ने रिपोर्ट्स के मुताबिक लोगों ने ये किताबें ऑर्डर करना शुरू कर दी, गूगल पे चेक करना शुरू कर दी, ट्विटर पे इसके बुक रिव्यूज करना शुरू कर दिए, क्योंकि इमरान को ये किताबें काफी अरसे से बेताब हैं. बेचारे इमरान अपनी किताबें बार बार उन्होंने 2-3 बार पढ़ ली हैं, इनको ये किताबें पढ़ने नहीं दे रहे थे. और साथ साथ फिर क्योंकि सोशल मीडिया किसी को छोड़ता नहीं है, वो पुरानी लिस्ट किसी ने साथ लगा दी कि इमरान की अगर ये लिस्ट है, इमरान को ये चीजें दरकार थी, तो नवाज शरीफ को कौन से लवाजमात, अगर ये लवाजमात इमरान के थे तो नवाज के कौन से लवाजमात थे. गौर से सुनिए. इमरान के ब्लैक जेकबीन्स, रीओपनिंग मुस्लिम माइंड्स, लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री ऑन पैलेस्टाइन, सलाहुद्दीन अय्यूबी और कैलिफेट, ये स्क्रीन की लेफ्ट साइड पे. और स्क्रीन की राइट साइड पे नवाज शरीफ को क्या ठूसना था. करेले कीमा, पालक गोश्त, आलू गोश्त, फलियां गोश्त. By the way, I must say, फलियां गोश्त sounds terrible. फलियां गोश्त, बैंगन गोश्त also sounds terrible. करेले गोश्त, पालक गोश्त, something कढ़ाई, कौन सी कढ़ाई, पक्की कढ़ाई, यकी कढ़ाई. यकी कढ़ाई होती है, पक्की कढ़ाई नहीं होती, क्योंकि यकी ही खाता है. एंड फलियां गोश्त और बैंगन शोरबा. तो ये इमरान की लेफ्ट पे और नवाज की राइट पे ये जो इनकी हरकतें हैं, और डेट भी लिखी है. कौन सी डेट पे? 2019 में जब ये जेल में था नवाज, तो कौन सी डेटों पे इसने कौन से करेले फाड़े हैं. ये था आज का महाज. शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट. करेला गोश्त तो मेरी उसमें नहीं है. मुझे बाय द वे करेले बिल्कुल नहीं पसंद. मगर आलू गोश्त ऑफ कोर्स, यू नो, हर पाकिस्तानी मर्द का आलू गोश्त खाना हक होता है. काफी दिनों से आलू गोश्त नहीं खाया. अगर न्यूयॉर्क में कोई अच्छा आलू गोश्त दस्तयाब है तो मुझे उस दुकान का जरूर बता दें, क्योंकि मुझसे आलू गोश्त नहीं बनता. चलें, ख्याल रखें अपना. I'll talk to you in the next one. पाकिस्तान